हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल में स्वागत है। ये तो सुबह का टाइम है, 8 बजते हैं। ठीक है, अभी मुँह धो लेके आ गए थे। सुबह सुबह बना लेंगे बोल के चूल्हे पर चढ़ाए। इसमें तो पान, तुलसी पत्ता, काली मिर्ची, अदरक, सौंठ, लौंग, धनिया, जाजिकाई, जापत्री सब कुछ डाल के 1 लीटर पानी डाली थी। इसमें पानी डाल के आधा लीटर हुए तक उबालना है। ये अच्छे से क्या अच्छा उबल आए बाद ऐसा था गरम गरम ही पी लेना है फ्रेंड्स। ये तो खांसी तो फुल खांसी हो रही थी, कितने दवाएं डाले तो भी कम नहीं हो रही थी। ऐसा ऐसे कषाय बना लेके पिए तो ज़रा 2 दिन से वैसा ठीक है। ऐसी चीज़ तो फ़ोन में यूट्यूब में देख के ऐसा बना लेके पी थी, वो तो अच्छा काम कर गया फ्रेंड्स। ये तो दवा से भी ज़्यादा अच्छा काम कर गया है। ये ऐसे गरम पे पी लेना है, ठंडा नहीं होने देना है। गले को ज़रा खर वैसा आता ना गले में खुर खर ऐसा बना लेके पिए तो अच्छा रहता फ्रेंड्स। ये तो हमें एक जूसर मंगाए थे। ये तो रिमशा नहीं पैदा हुई इस पहले से लिए थे। ये यूज़ नहीं कर रहे थे फ्रेंड्स, ये असल यूज़ नहीं करके तो ऊपर डाल दिए थे सब्जी पे। तो अब जूस वैसा बना लेंगे बोल के निकाल दे रहे पैकिंग में से। जूस बना लेंगे बोल। कैरेटा भी है, खाली नहीं खा सक रहे था। खाली खाए तो भी 1-2 खा रहे तो पूरे ख़राब हो जा रहे। जूस तो पी सकते अच्छा बोल के सबको हेल्थ ख़राब हो गए ना फ्रेंड्स। तो ज़रा को जूस पिए तो ज़रा हेल्दी हो जाता बॉडी बोल के तो जूसर निकाल रहे ऊपर से। ये तो बहुत दिन हुआ ले लेके जूसर। अब नहीं, आपका क्या भी नहीं है। तो रिमशा नहीं पैदा हुई इससे पहले 5 साल के नीचे लिए थे। ये तो मैं डिलीवरी के टाइम पे लिए थे फ्रेंड्स। ये डिलीवरी के टाइम पे जूस हुए पीना है बोल के लिए थे। तो जब वो यूज़ करे लेकिन तो आए बाद तो वो डिलीवरी हुए बाद तो पिए नहीं, क्या भी नहीं। तो वो ऊपर डाल दिए। अब निकाल रहे इसको, कैरेट का जूस बनाएंगे बोल के। देखो फ्रेंड्स, यहाँ तो जूसर ये तो 7,000 में वैसे लिए थे फ्रेंड्स। ये जूसर को जब उन्हें में तो 7,000 में आया। आप क्या कहता है कि नहीं मालूम इसका दाम तो, मगर अच्छा जूस निकलता फ्रेंड्स। ये तो बहुत इजी है, इजी निकलता इससे जूस तो। कैरेट का जूस तो अपने मर्ज़ी, तरकारी का जूस कुछ भी बना ले सकते। हाँ, हल्के से यूज़ हो जाता ये डेली। अच्छा अपने हेल्थ भी अच्छा जूस पिए तो रोज़ को, इसलिए तो निकाल रहे। बहुत दिन हो गया था ऊपर डाल दे के ऐसा नहीं। एक बार भी लाए सो नए में क्या कि यूज़ करे होता है फ्रेंड्स। तो उसके बाद तो यूज़ नहीं करे इसको। अब तो निकाल दिए, जूस बनाएंगे बोल के। यहाँ फ्रेंड्स, यहाँ देखो यहाँ कैरेट डाल के जूस बना रहे। रिमशा जूस डालती है। ये थोड़े से थे कैरेट तो चेक कर रहे थे काम कर रहा नहीं कर रहा बोल के। तो फिर के बाद में ला लेके जूस बना लेंगे। ओके, 1 पाव लीटर वैसा निकला है फ्रेंड्स जूस। तो उसमें थोड़ा पानी मिला लेके पी लिए थोड़ा थोड़ा। उसके बाद तो रेगुलर ऐसे ही जूस हम बना लेके पियेंगे बोल के। तो एक वो समझ लिए था घर में। तो मेरा देखो फ्रेंड्स कैसा निकल रहा जूस। तो अच्छा निकल रहा नहीं, असल वो बहुत अच्छा निकल रहा था। खाली ऐसे डाल के ऐसे दवा साथ ही जूस निकलता है। हो गया फ्रेंड्स ये तो डालना। यहाँ रिमशा तो खुशी हो रही। रिमशा पहली बार देख रही है। ये तो ऊपर डाली रिमशा पैदा हुई जब से तो नहीं निकाले थे। तो अब देख रही उन्हें पहली बार जूसर को। इतना निकला है फ्रेंड्स, गाढ़ा है अच्छा से। ये देखो फ्रेंड्स, ये पिप्पी बोलते सो अलग निकल गया है। जर्रा भी एक खतरा भी नहीं था इसमें। तो जूस में पूरा जूस निकल गया है। तो साथ ही धो दे के ये देखो इतना निकला। उसमें थोड़ा पानी मिला लिए फ्रेंड्स, क्या भी नहीं था, कुछ भी नहीं डाले, शक्कर वगैरह कुछ भी नहीं डाले, खाली पानी मिला लिए पी लिए। थोड़ा ही चाहे उस 2 लीटर का जग है ये तो उसमें 1 पाव लीटर वैसा निकला है जूस। यहाँ तो हमारे अम्मी सुबह में चूल्हा गिर गया था फ्रेंड्स। यहाँ तो पूरा चूल्हा ख़राब हो गया था। पानी चढ़ा लेने सब खाना पका लेने, गैस भी घर में गैस हो गया था। तो खाना पकाएंगे बोल के चूल्हा डाल रहे ऐसी चीज़।
तो ये अब तो डालना नहीं आता, लेकिन तो चूल्हा बना ले रहे ऐसा क्या बोलते हैं वो वो रहता ना फ्रेंड्स, इससे माटी से बना रहे चूल्हा। तो मैं बनाया ऐसा तो गिरा दे के ऐसा अच्छा बना रहे अम्मी। तो मेरे को खाली ऐसा ऊपर ऊपर बनाई थी मैं वो चूल्हे को। यहाँ था थोड़ा मट्टी में थोड़ा गोबर डाल के, तो घर में है सो मट्टी फ्रेंड्स, ये तो घर में है का मट्टी जरा वो गोंद का ऐसा मट्टी है तो अच्छा बनाने आता, लेकिन तो ये ऊपर ऊपर ऐसे कर दिए। उस पर थोड़ा गोबर मिलाए थे, गोबर मिला के बनाए। हाँ तो चूल्हा इधर से दो दो भी पकवान कर ले सकते। मैं चूल्हा रहना अच्छा अच्छा रहता फ्रेंड्स, घर में लकड़ियाँ का चूल्हा रहना कंपलसरी। गैस का भी तो भी हो जाता है रहता, हो गए तो यहाँ भी पकवान कर लेते, लकड़ी के चूल्हे पे पकाए तो भी टेस्ट रहता बोलते ना फ्रेंड्स, अच्छा रहता। इसलिए तो यहाँ पकाएंगे बोल के भी थोड़ा इरादा से तो चूल्हा तो जरा अच्छा डाल दे रहे फ्रेंड्स घर में। यहाँ ऐसा लकड़ी रख के अच्छा कर रहे हैं हमारे अम्मी, तो साफ़ कर रहे हैं। यहाँ देखो फ्रेंड्स, यहाँ रिमशा तो कान में वो क्या ब्लूटूथ लगा लेके स्टाइला मारती है, यहाँ मुग्गू डालती है रिमशा। यहाँ थोड़ा पानी गिर गया तो मैं पहुँची, वो कच्चा है बोल के आके यहाँ मुग्गू डालती है कान में। देखो कैसा लगा लेके फिरती है कि इनको तो बहुत स्टाइला बढ़ गए। स्कूल बंद हो गया बुखार से सर्दी से, स्कूल उड़ा मार दिए तो घर में बैठ के तसो अच्छा खेलते हैं ना। स्कूल नहीं जाके एक 10 दिन हो गया फ्रेंड्स, ऐसे संक्रांति से पहले से स्कूल को नहीं जा रहे ना बिल्कुल भी। तब क्या आज 2 दिन के बाद वैसा 2 दिन के बाद भेजाएंगे ले बोल के तो खामोश हो गए। तो यहाँ देखो फ्रेंड्स, यहाँ तो सुबह का चावल भिगाए, सुबह का पकाना है। थोड़ा नमक डाल देंगे फ्रेंड्स, खाने में नमक डालते हम लोग तो। तुरई का सालन है, तुरई का सालन पक गया सुबह में, खाना पका रहे। यहाँ तो कैरेट जूस निकाल के जूसर वैसे धो लेके रख लेते बाजू में, थोड़ा हवा खाना बोल के खुला खुला रख लिए फ्रेंड्स। यहाँ तो जूसर को पूरा सूखे बाद फिर के फिट कर लिए तो फिर के तक कभी तो बना लेना, फिर से काम आया था। ये तो सुबह का बर्तन है, ये सुबह में उठते दाल भिगाए थे घारेल बनाने को से। रिमशा खाना नहीं खाती है बोल कर तो सुबह में दाल भिगाए, वो दाल गारेल वैसा बनाए तो हम खाते। देखो फ्रेंड्स, यहाँ तो रिमशा खेलती है सुबह सुबह। पैसे तो कते क्या कि हाथ में चिल्लर पैसे कते फ्रेंड्स, ये पैसे कितने पैसे खेला खेलती है। 3 पैसे पैसे कते फ्रेंड्स वो। चावल भी गए है, चावल चढ़ाए मिलाएंगे फ्रेंड्स। एक बार खाना पकाती हूँ तो धोए से बर्तन वैसे है फ्रेंड्स, साधरना है, घर झाड़ना है। सुबह का काम तो कुछ भी नहीं, खाली एक सालन एक पक गया है, खाना पकना है। खाना पके बाद पूरा बर्तन सदर दे के झाड़ू दे देते। क्या कह रहे
ये देखो फ्रेंड्स, हेडसेट लगा लेके फोन देखती है इन्हें, तो खाली देखना नहीं होगा। कान में हेडसेट बता। देखो फ्रेंड कैसा लगा ली हेडसेट। हेडसेट लगा ली रिमशा। पैसे हाय बोलो, हाय फ्रेंड्स बोलो, हेलो फ्रेंड्स। भाग भाग जा रही फ्रेंड्स। वॉशिंग मशीन में कपड़े डाल दिया है, कपड़े ऑन करना है। थोड़े बाहर धोने के हैं फ्रेंड्स, कपड़े बाहर धो देते। खाना पकने में 1 आधा घंटा लग जाता। अभी तो चढ़ाए चावल। यहाँ तो पलंग डाल दी फ्रेंड्स, यहाँ धूप मार रहा है, अच्छा है, ज़रा ठंड ठंड हो रहा है। बैठेंगे बोल के डाल दी थी यहाँ पे। तो रिमशा बाहर खेलती है, तो थोड़े कपड़े है वो तय करेंगे बोल के पलंग डाली थी बिल्कुल मार की। वो कपड़े ज़रा थोड़ा थोड़ा सूखे नहीं थे, तो वैसे रख दी, थोड़े सूखे से थोड़े तय कर दे के वहाँ डाल दी थी। तो रिमशा तो खेलती है, खाना भी नहीं खाई कुछ सुबह से कुछ भी। उन तो बिल्कुल भी खाना नहीं खा सका, तैयार हो गए फ्रेंड्स। बुखार आए जब से बिल्कुल भी नहीं खाती है असल की। जो कपड़े तय करेंगे समझ लिए, तो थोड़े सूखे थे। रात में थोड़ा शबनम वैसा गिरा था ना, तो शबनम को जरा कच्चे कच्चे थे बोल के तनाई तय कर दी थी। यहाँ तो वॉशिंग मशीन में कपड़े डाली थोड़े है तो क्या ऑन कर देते। नल फिरा देना है। ये बटन नहीं डाले। करंट गया है रे, ये स्विच बंद करे। स्ट्रॉन्ग में लगाए फ्रेंड्स। ये वाटर है, ये वाटर का, ये वाटर सेलेक्ट कर लेना है। 7 पे लगाए वाटर, 7 पे लगाए, 7 इंच ये 50 बोल के आया। ऑन कर दे। तो यहाँ तो सूख गया है फ्रेंड्स, ये तो जूसर तो सूख गया है। सूखे बाद ये तो फिट कर दे के रख देना है, तो इसका भी नहीं वो रख दे के। तो घर में का काम है, थोड़े बर्तन है देखो फ्रेंड्स बाजू में, वो बर्तन भी सदर देना है। तो बर्तन सदर, खाना भी पक गया है, खाना पक गया, सालन पक गया है। तो बर्तन सदर दे के, तो दाल है पीसने का, 2 घंटे वैसे भिगा के वो धो लेके साफ पीस लेना है। तो गारेल के बाद से गारेल बना लेंगे बोल के। तो रोज़ तो वो एक स्नैक हो तो घर में। तो बर्तन तो सजा सेल्फा में रख दिए तो हो जाता काम। उसके बाद घर झाड़ देती हूँ। घर झाड़ दिए बाद तो क्या भी नहीं, तो रिमशा को तो पानी नहलाना, वैसा खाना खिलाना है कुछ है। तो पूरा चूल्हे पे पूरा गिर गया था, थोड़ा पानी से डाल के पोंछ ले रही। यहाँ देखो फ्रेंड्स, यहाँ तो पूरा बर्तन धो दे के साफ़ हुआ था, यहाँ पूरा गंदा गंदा हुआ था। तो यहाँ से जरा पानी से मार रही हूँ। तो एक वो पैजामा वो भिगा के रख दी थी, वो धो देना है। वो नहीं कलर जाता वो बाहर ही भिगा के रख दी थी, उसे वॉशिंग मशीन में नहीं डाली थी। तो यहाँ थोड़ा बर्तन धोए ना, वो सब पूरा खाना के दाने वगैरह है, तो सर्फ डाल, थोड़ा सर्फ ही नहीं खाली पानी से मार रही हूँ। यहाँ तो झाड़ू मारती हूँ।
नहीं, एक पैजामा है तो पैजामा भी सुबह में भिगा के रख दिया था, कलर जा रहा है थोड़ा बोल के वॉशिंग मशीन में डाल दिए तो दूसरे कपड़ा को लगता बोल के उसको अलग भिगा दी थी। तो धो ले रही मैं बाहर ही च रिमशा तो खेलती है फ्रेंड्स, असल उधर जाना इधर जाना, वो पहनना ये पहनना स्वेटर पहनना, तब उनका खेल रहता था घर में। तो स्कूल बंद है ना, तब पूरा खेलते हैं घर में। स्कूल बोले तो तब कुछ तो एक बीमारी आता, स्कूल नहीं है तो अच्छा छुटके खेले रहे। स्कूल की चोर है नो रिमशा। तो यहाँ तो दाल भिग गया है, दाल 1-2 घंटे 3 घंटे वैसा हुआ भिगा के। तब ये इसमें थोड़ा कंकर वगैरह रहता ना, इसको थोड़ा दाल ऐसा कर लिए तो कंकर निकल के आ जाता। वो कर रही हूँ, उसको थोड़ा भूसा भी निकाल देती हूँ, थोड़ा भूसा रखती हूँ, थोड़ा भूसा निकाल देती हूँ फ्रेंड्स। यहाँ तो थोड़ा ये दाल अच्छा ना ताकत रहता बच्चों को, इसलिए तो ये दालें जो बनाते हैं। जब मैं गैस फार्म होता लेकिन तो कोसे के एक नाश्ता खाते बोल के, तो खाना तो बिल्कुल भी नहीं खा रहे, खाना नहीं, दूध नहीं, फ्रूट्स नहीं। उनको थोड़ा सर्दी है ना, फ्रूट्स भी नहीं खिला रहे, खाते भी नहीं उन्होंने, इसलिए तो ये गारेल वैसा बनाए तो थोड़ा मिर्ची भी कम डाल के ऐसा बना लेके वो डालते रोज़ एक उन्हों कप खाते बोले तो, जब 2-2 वैसा तल के देते। हम लोग ज़्यादा क्या नहीं खाते तो उनके वास्ते रखते दाल को पीस के। तो मैं यहाँ तो ढोलती हूँ, यहाँ पूरा कंकर है, 1-2 बार वैसा ढोल लूँगी। ढोल लिए तो कंकर निकल जाता, कंकर थोड़ा रेती है, बारीक रेती। जब वो आए तो ये कंकर आए तो भी अपने बिल्कुल भी नहीं खा सकते फ्रेंड्स, इसलिए तो 1 घंटा वैसा कैसे ढोल दी थी मैं। तो 1-आधा घंटा वैसा लग गया फ्रेंड्स मेरे को ये ढोलने में, क्या मैंने। तो उसके बाद तो मिक्सी पकड़ के तो सब मसाले, मिर्ची, हरी मिर्ची, कोतमीर, पुदीना, धनिया, ये सब कुछ डाल के पीस के, तो कब ज़रूरत पड़े तो जब डाल दिए तो जब फिर फ्रिज में रख लिए तो रहता 1-2 दिन रहता फ्रेंड्स। ये तो 2 दिन के बाद तो उसके बाद फिर ऐसी परसों भी बनाए थे, वो हो गया है। फिर को तो सुबह में उड़ते भिगाए, 1-2 घंटे भीग गया है, तो उसको ढोल दे के साफ़ कर रहे हैं फ्रेंड्स। यहाँ तो मेरी वीडियो कैसा लगा फ्रेंड्स, मेरी वीडियो पसंद आए तो ज़रूर लाइक करना, सब्सक्राइब कर लेना फ्रेंड्स, नहीं भूलना प्लीज़। फिर से एक नए वीडियो में मिलेंगे फ्रेंड्स, बाय।